exercise 6.5 we were doing, and fifth question. Yesterday I was explaining question number 5. Without making any noise, look at your books. Question number 5 we have started. Fifth question. क्वाइट बेटे आवाज नहीं. सो आई हैव एक्सप्लेन्ड द स्टेटमेंट. लेट मी रिपीट दैट दैट ऑन ग्राउंड अ ट्री इज स्टैंडिंग. ए बी इज द ग्राउंड लेवल. And tree is standing on this ground, making angle 90 degree with ground. I told you, whenever something is standing on the ground, we take it to be at angle of 90 degree. Agar bend pada hua hai ya tilted hai, so it means some problem is there. It will be going to fall at any time, right? So it means it is making angle 90 degree. हाँ जी. Then we stand. हम कभी ऐसे नहीं खड़े होते, गिर जाते हैं अगर ऐसे खड़े. ठीक है. So tree is standing at the angle of 90 degree with the ground. तूफान आया रात को, ट्री बेचारा टूट गया. 5 meter की हाइट तक it was standing like this, but the upper part of the tree it fall and it bent towards the ground. ये जो अपर पार्ट है ट्री का, ये फॉल हुआ और ग्राउंड की तरफ बेंड कर गया, राइट? एंड इट इज लाइक दिस. दिस बेंडिंग पार्ट इट मीट्स द ग्राउंड. सपोज यहां से बेंड हुआ इधर आया, तो इसका मतलब आपका ये जो बी एंड सी पॉइंट है वो आपस में क्या कर गए, कॉइंसाइड कर गए. सो वेदर आई एम सेइंग सीडी और आई एम सेइंग बीडी, वन ऑफ द सेम थिंग. ये जो सीडी लेंथ है ये फॉल करी है ऐसे, बी पे आके सी पॉइंट फॉल कर गया, तो इसका मतलब सी डी दिस सी पॉइंट इज कॉइंसाइडिंग विद द पॉइंट बी. हम सब कुछ लिखेंगे एक्सप्लेनेशन में. 5 meter की हाइट तक ट्री खड़ा, इट इज इट स्टैंडिंग ऑन द ग्राउंड टिल द हाइट ऑफ 5 meters. एंड मोर ओवर वन थिंग यू कीप इन माइंड दैट द रूट्स ऑफ द ट्री दे आर वेरी मच यू कैन से स्टोन विद द अर्थ. That it is not falling from the bottom, it falls from the top. इसकी जो शाखाएं हैं, इसकी जो branches हैं, वो गिर के ऐसे नीचे fall हो गई इतनी height के बाद. Keeping these conditions, these points in mind, what we need to do? We need to find the original height of the tree. हमें tree की original height जो है वो find करनी है. Now, as far as original height of the tree is concerned, you know this AC, this is the full original height of the tree. And out of this original height, some of the portion of the height is known to us. That is this AD and that is 5. हमें AD जो है tree की height हमें पता है and this is 5. Next week is your test, है ना? हाँ. 5th week आपका test है, Monday है ना? रहती है ना 3.3, 3.4. So we will conduct a test of data handling the remaining exercise 3.3 and 3.4. That is probability and graph making. So you have to bring the graph papers also. Okay, on this Monday. Yes, class, listen. So AC is the original height of the tree, out of which some part is known to us. That is AD and that is 5 centimeters. Let us write the whole description. And one thing more is given that. At it tree when it falls on the ground, the top touches the ground at a distance of 12 meter from the base of the tree. ये जो top है tree का, ये ground को touch कर रहा है, ये tree के base से कितने meter की दूरी पे है? It is at 12 meter. 12 meter के distance पे the tree जो है, it is the base of the tree is away. From the base of the tree is away from the ground. Write down. Let us write the description first.
write down, let AC be the original height of the tree. Let AC be the original height of the tree. AC be the original height of the tree which stands on the ground. D be the point. D be the point from which D be the point from which tree is broken. D be the point from which tree is broken. सबसे पहले हमने क्या लिखा? AC be the original height of the tree. लिखो साथ में. नेक्स्ट लाइन क्या लिखी है बताना जरा दोबारा. D be the point from which T is broken and the broken part CD and the broken part CD touches the ground. The broken part CD touches the ground at the point B. At the point B. Here AD is equal to 5 and AB is equal to 12. AB is equal to 12. ठीक है? और जो पॉइंट सी था वो बी के पास आके बैठ गया. इसका मतलब जो डिस्टेंस सी डी है वही डिस्टेंस क्या होएगा? बी डी. सी डी डिस्टेंस बी डी डिस्टेंस के बराबर हो गया क्योंकि सी किसके ऊपर आके बैठ गया? बी पे. आप लिख लो हियर डी सी इज इक्वल टू डी बी. हियर डी सी इज इक्वल टू डी बी. हियर डी सी इज इक्वल टू डी बी. Now we are having a right angle triangle and Pythagoras theorem can be applied here. And using Pythagoras theorem, you can find BD. And if you find BD, that is same as CD. And you can find the height of the tree. Write down in right angle triangle DAB. In right angle triangle DAB. Hypotenuse square is equal to perpendicular square plus base square. Hypotenuse square is equal to perpendicular square plus base square. In right angle triangle DAB, लिख लो by PGT, Pythagoras theorem. Hypotenuse square is equal to, पहले चाहे ये भी लिख लो, h square is equal to p square plus b square. h square is equal to p square plus b square. Replace करो, db square is equal to da square plus ab square. Let us put the value. db we want to find. हाँ लिखना जरूरी है. da is 5 and ab is 12. So db square is equal to 25 plus 144. So db square, this is 169. अब एक चीज मैं बता दूं, ये जो 169 है, you will not find it on any number except 13. हाँ, 169 का जब आप LCM निकालोगे, तो it will go on 13 directly. That means 169 can be written as 13 square.
169, we can write it as 13 square. 169 को आप 13 का स्क्वायर लिख सकते हो. नाउ स्क्वायर स्क्वायर गेट कैंसिल्ड. स्क्वायर स्क्वायर गेट कैंसिल्ड. सो डीबी इज इक्वल टू 13. डीबी इज इक्वल टू 13. DB is equal to 13. हमें तो CD find करना था. Look at the board, the broken part of the tree, and we know that CD is nothing but DB. CD DB के equal है, तो CD की value कितनी आएगी? 13. Same value CD is having as DB is having because both are equal. Write down now height of the tree, original height of the tree. Original height of the tree which is equal to AC it is consisting of two parts. Kaun kaun se? AD plus DC. It is consisting of two parts. One is AD, another is DC. वैल्यूज पुट करो. AD कितना है हमारे पास? 5. एंड DC अभी अभी कितना आया? 13. वेरी इंपॉर्टेंट. तो हाइट, ओरिजिनल हाइट ऑफ द ट्री कम्स आउट टू बी 13 मीटर्स. नाउ वी विल रिवाइज इट. आई विल आस्क यू, यू फर्स्ट ऑफ ऑल यू रोट नोट डाउन. Dash is the tree standing on the ground. Follow figure ke accordingly. Dash is the tree standing on the ground. AD, shabash. AC is the tree. हाथ धोगी वैसे मैं कहती हूँ. Tree का ही नहीं पता. AC is the tree standing on the ground. सारी मूवी देख ली. मैं क्या पूछ रही हूँ? मूवी का नाम क्या है? Dash is the tree standing on the ground. AC is the tree standing on the ground. Dash is the point from where it is broken. D. Such that dash is equal to 5 meter. AD is equal to 5 meter. After breakage, it falls on the ground and touches the ground at the point B. Here BD is equal to dash CD. BD वही है जो CD है. Such that the distance between the base of the tree from the ground is equal to dash AB. Distance between the base of the tree from the ground is AB, and that is equal to 12 meter. After this description, we have started the right angle triangle. Which one? Bolo right angle triangle ka name. Name bolo triangle ka. Jis triangle mein humne Pythagoras theorem lagaya, which is, what is the name of that triangle? DAB. This is the name of the right angle triangle in which we applied Pythagoras theorem. Pythagoras theorem means h square is equal to b square plus b square. And in this whole triangle, what is hypotenuse? BD square is equal to perpendicular AD square and base AB square. What is the value of AD? 5 square. What is the value of AB? After solving, we are getting DB square is equal to 169. And 169 ka aapko yaad rakhna padega, it is directly the square of 13. Square square get? Cancel. DB come out to be? 13. What was the original height of the tree? AC. AC. And it consisting of the two parts, dash plus dash. What is the value of AD? And what is DC comes out to be? So what is the original height? AC. आसान था ना? चलो
यस, मुझे पता था थोड़ा मुश्किल है इसलिए रिवाइज करवाया। जाइए क्वेश्चन नंबर सिक्स। बेटे की पॉइंट क्वेश्चन, बेटे व्हाट आर यू डूइंग, गो। क्वेश्चन नंबर सिक्स, बच्चे वुड यू गो और नोट। क्वेश्चन नंबर सिक्स, देयर इज अ ट्राइंगल पी क्यू आर, एंगल क्यू इज 25 एंड एंगल आर इज 65। देयर इज अ ट्राइंगल पी क्यू आर इन विच एंगल क्यू इज 25 एंड एंगल आर इज 65। PQR is a triangle in which angle Q is 25 and angle R is 65. He says, which of the following is true? Ek minute, listen. First of all, jo bhi aapko relations diye hue hain, I am noting down on the board. These three relations are given to us and we have to see that out of these three, which one is true. First of all, look, whatever relation is going to be true, we don't know. But we know this much, that these relation, they are directing us towards Pythagoras theorem. Because all the relations are saying that sum of the squares of the two sides is equal to the square of the third side. So, hume sirf ye dekhna hai ki isme se true kaun sa hai. बस इतना हमें पता लग चुका है कि दिस इज डायरेक्टिंग अस टुवर्ड्स पाइथागोरस। फर्स्ट ऑफ ऑल, इफ यू सी दिस ट्रायंगल पीक्यूआर एंड यू नो पाइथागोरस थ्योरम इज ऑलवेज अप्लाइड इन द राइट एंगल ट्रायंगल, तो फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल फाइंड द वैल्यू ऑफ एंगल पी बाय यूजिंग एंगल सम प्रॉपर्टी। राइट डाउन इन ट्रायंगल पीक्यूआर, इन ट्राइंगल पी क्यू आर, बच्चे क्वाइट, आवाज बंद। इन ट्राइंगल पी क्यू आर, राइट डाउन एंगल पी प्लस एंगल क्यू प्लस एंगल आर, दिस इज इक्वल टू 180 डिग्री। एंगल पी प्लस एंगल क्यू प्लस एंगल आर, दिस इज इक्वल टू 180 डिग्री। वैल्यूज पुट करो, दिस इज पी, Q's value is 25, R's value is 65, and this is 180. So you will be having P plus 90, 180. 180 plus 90 goes on another side will become minus 90. So you are getting this P to be 90 degree. आपके पास angle P 90 degree आ गया। जैसे कि किसी ने हमें बोला कि bus stand पे जाओ, राइट साइड पे जो राइट साइड पे एक जूस वाली रेडी है उसके पास जो एरिया है वहां से हमें अमृतसर की बस मिलेगी, तो हमने वो वाला एरिया ढूंढ लिया, हमें एंगल पी 90 डिग्री मिल गया, ठीक है, जहां से हमें बस पकड़नी है, एंगल पी वी गॉट इट टू बी 90 डिग्री। इसका मतलब ये हुआ कि हम इस ट्राइंगल में पाइथागोरस थ्योरम लगा सकते हैं, जिससे पूछूंगी वही आंसर करेगा। जैसन यू स्टैंड अप, स्टैंड अप। दिस इज ट्रायंगल पीक्यूआर इन व्हिच एंगल पी इज 90 डिग्री। कैन यू टेल मी इफ पी इज 90 डिग्री देन, प्लीज कोई बोलेगा नहीं, देन व्हिच साइड विल बी कंसीडर्ड एज हाइपोटेन्यूज। राइट एंगल ट्रायंगल में कौन सी साइड हाइपोटेन्यूज होती है, तो सबको पता है लॉन्गेस्ट साइड इज हाइपोटेन्यूज, पर अगर साइड्स की वैल्यू ना दी हो फिर बताया था मैंने, नहीं बताया मुझे लगता है ना, बैठ जाओ। बताती हूँ, लिसन, याद रखना मैंने आपको बताया था साइड्स में से द लॉन्गेस्ट साइड इज हाइपोटेन्यूज, बट अगर साइड्स की वैल्यू नहीं दी हुई देन हाउ वी कैन डिटेक्ट दैट व्हिच इज हाइपोटेन्यूज, लेट मी टेल यू। लिसन,
राइट एंगल के सामने ऑपोजिट, राइट एंगल के ऑपोजिट जो साइड होती है उसको हम हाइपोटेन्यूज बोलते हैं. दैट मीन्स दिस इज राइट एंगल पी, इसके ऑपोजिट कौन है, क्यू आर. सो व्हाट इज क्यू आर, हाइपोटेन्यूज. क्यू आर की वैल्यू हाइपोटेन्यूज आती है. प्लीज याद रखना, या तो हमारे पास दो तरीके होते हैं, या तो जो लॉन्गेस्ट है वो हाइपोटेन्यूज है, अगर साइड्स की वैल्यू नहीं दी हुई तो जो 90 डिग्री के ऑपोजिट है वो क्या है, हाइपोटेन्यूज. दिस मीन ऐसे ऐसे करके देख रही है कि 90 के ऑपोजिट कौन है, 90 के ऑपोजिट कौन है, क्यू आर. इसका मतलब ये हुआ क्यू आर बना हाइपोटेन्यूज. पहले तो ये 90 डिग्री का एंगल बना, फिर पहले तो हम बस स्टैंड पे उस कॉर्नर पे पहुंचे, फिर हम बस में जाके देखा मुझे कौन सी सीट, मुझे को विंडो सीट पसंद है. ठीक है, तो हमने देखा कि कौन सी सीट है जहां पे हाइपोटेन्यूज को बिठाया जा सकता है, दैट इज ऑपोजिट टू 90 के ऑपोजिट वाली साइड को हम क्या बोलते हैं, दिस इज कॉल्ड हाइपोटेन्यूज, दैट इज ऑपोजिट टू 90. 90 के ऑपोजिट वी आर हैविंग हाइपोटेन्यूज. नाउ अब आप मुझे बताओ कि आपके पास ये तीन जो कंडीशन दी हुई हैं, एक साइड पे हाइपोटेन्यूज होता है, इन तीनों कंडीशन में किस इक्वेशन में एक साइड पे हाइपोटेन्यूज है, सेकंड कंडीशन में क्यू आर है, हाइपोटेन्यूज अलग हुआ, बाकी दो एक साइड पे हुए, तो विच कंडीशन इज ट्रू, सेकंड वन. अगर मतलब एज ए टीचर अगर मैं पेपर बनाऊ ना तो मैं ये क्वेश्चन एमसीक्यू में जरूर डालू, ये बच्चों को ये ट्राइंगल दे दू, ये वाला एंगल भी ना बताऊं और पूछू विच ऑफ द फॉलोइंग इज ट्रू. तो आपने सबसे पहले क्या ढूंढना है, हाइपोटेन्यूज, पहले राइट एंगल, सबसे पहले क्या ढूंढना है, राइट एंगल, फिर राइट एंगल के ऑपोजिट, और जिस इक्वेशन में हाइपोटेन्यूज एक साइड पे है दैट इज गोइंग टू बी ट्रू. मैंने इधर वाल देखो, मैंने इनको देखा तक नहीं कि ये कौन है, मुझे इनसे कोई मतलब नहीं है. ठीक है, मैंने सिर्फ इधर देख लिया, जैसे मुझे आपकी फैमिली से मिलने की कोई जरूरत नहीं है. इफ आई सी योर बिहेवियर आई कैन इमेजिन दैट व्हाट काइंड ऑफ यू कैन से अपब्रिंगिंग यू आर हैविंग. सिमिलरली हाउ यू ऑल आर वेरी गुड, इसमें कोई डाउट नहीं, राइट. लिसन, यू आर ऑल्सो गुड, बेसिकली यू आर गुड, यू आर नोटी, दैट इज अ डिफरेंट थिंग. लिसन, but in the when we are studying we should behave accordingly. listen, so हमने ये देखा कि second equation में hypotenuse aside है, इसका मतलब ये दो equation को देखने की मुझे जरूरत ही नहीं है, ना ही इनकी ये वाली side देखने की जरूरत है. so write down here, जहां पे आपने p 90 degree ढूंढा है ना उसके नीचे लिखो therefore QR is hypotenuse. therefore QR is hypotenuse. hand down, QR is hypotenuse, QR बना हमारा hypotenuse. ऐसे थोड़ा जो 90 के ऑपोजिट होगा भाई. देखो अगर तो साइड्स की लेंथ दी हुई है फिर तो द लॉन्गेस्ट वन इज द हाइपोटेन्यूज. अगर साइड्स की लेंथ नहीं दी हुई तो आपको कौन सा एंगल देखना पड़ेगा, 90 डिग्री. उसके ऑपोजिट क्या आएगी, ये उसने जैसे थोड़ा टेढ़ा सा बनाया, जैसे जिस स्क्रीन देख रही थी सीधा करके, हम भी इसको सीधा करके ऐसे देख सकते हैं, तब भी हाइपोटेन्यूज कौन है, क्यू आर. जसवीन एक्चुअली क्या कर रही थी, इसको इसकी बुद्धि से पकड़ के ऐसे रोटेट कर रही, ताकि हमें पता चल जाए कि 90 की ऑपोजिट कौन सी साइड है. वैसे भी पता चल ही रहा है जो 90 के ऑपोजिट. हाँ जी, देखो एक चीज और बताऊं, जहां पे 90 डिग्री टच करता है ना जिन दो साइड्स को, इसको टच कर रहा है और इसको, इसमें से किसी को भी बेस कह दो, किसी को भी परपेंडिकुलर कह दो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, हाइपोटेन्यूज. क्योंकि अगर कोई बंदा इधर से देखता है तो उसको बेस ये लगेगा, कोई कहता नहीं मैं तो इधर से देखूंगा उसको बेस ये लगेगा,
तो इसलिए बेस और परपेंडिकुलर को हम चेंज कर सकते हैं, बट हाइपोटेन्यूज कांट बी चेंज, क्योंकि इसको जितना मर्जी घुमा लो हाइपोटेन्यूज नहीं का नहीं रहेगा। क्या बेटे मैम चाहे सामने खड़ी होके देखे हाइपोटेन्यूज मैम को भी सही दिखेगा, क्योंकि मैम को पता है 90 के ऑपोजिट ये साइड, ठीक है। एग्जाम चेक करते हुए मैम उठ के घूमेगी नहीं, वो जो सामने से सबका ओपिनियन एक जैसा आएगा, इवन की राइट लेफ्ट से भी, बट सामने से भी हमारा ओपिनियन चेंज नहीं होगा, वही रहेगा इन दोनों का। हाँ लिशन, ये भी बात देवांग ने पूछी कि क्या ये एंगल हमेशा 90 आएगा। नेचुरली अगर रिलेशन आपके पास पाइथागोरस थ्योरम वाले दिए हुए हैं तो एक एंगल 90 आएगा ही आएगा। हाँ यस क्लास क्वाइट, इट्स ए गुड थिंग टू डिस्कस द थिंग लाइक दिस। जो आपके माइंड में चीजें ग्रास्प होती हैं, आपको क्वेश्चंस डिवेलप होते हैं, आपकी रीजनिंग स्ट्रांग होती है, बट विदाउट टॉकिंग दिस काइंड ऑफ थिंग शुड बी इन द क्लास, विदाउट टॉकिंग इन द फॉर्म ऑफ डिस्कशन। यू वॉन्ट टू आस्क मोस्ट वेलकम, जितने मर्जी क्वेश्चन पूछो, बट by maintaining proper discipline in the class. Quite. हाँ लिखना। नहीं नहीं अगर एमसीक्यू एमसीक्यू में तो आपको सोच के ही टिक करोगे ना, रफ में करोगे। लिसन रट्टा नहीं लगाना, कुछ भी आ सकता है। पेपर में ट्रायंगल का नाम ही चेंज कर दो एबीसी, फिर रट्टा लगाने का कोई फायदा है? यू नीड टू फाइंड एंगल ऑफ 90 डिग्री, कि कहां 90 डिग्री है देखना पड़ेगा। यस क्वाइट बेटे, यस सेकंड लास्ट बेंच, विशाल सीट प्रॉपरली। यस ये मुझे क्या हो रहा है, मैं नीचे जा रहा हूं है ना। यस हाँ दलदल मेरे को खींच रहा है, विषय की ये वो है। यस लेट अस स्टार्ट, बस होगी बातें बहुत। लेट अस स्टार्ट विद क्वेश्चन नंबर 7। व्हाट मोस्टली जो नोबिता डोरेमोन वाले कार्टून आते हैं ना उसमें वो कहता है ये मुझे क्या हो रहा है, मैं नीचे जा रहा हूँ है ना। चलिए बस क्वेश्चन नंबर 7, लुक एट योर बुक्स, क्वेश्चन नंबर 7 हो गई बातें, बस अब पढ़ाई पे वापिस आओ। क्वेश्चन नंबर 7, लेट अस रीड आउट द स्टेटमेंट। फाइंड द पेरीमीटर ऑफ द रेक्टेंगल हूज लेंथ इज 40 सेंटीमीटर एंड वन ऑफ द डायगोनल इज 41 सेंटीमीटर। First of all, let us make a figure of a rectangle. One side is 40 centimeter. Bete, when we are discussing something, keep quiet. One side is 40 centimeter. And you know diagonal, what is diagonal? By joining the opposite vertices. Vertices. This is right. And this is given to be, कुछ बच्चे कहते हैं ये बना ले, कोई भी बना लो, मैंने ये बना लिया। One diagonal is given and one side is given to us. एक diagonal हमें given है और दूसरी साइड given है, और आवाज हमारी बंद हो जाए। One diagonal is given and another side. चलिए लिसन, हम निकालना चाहते हैं इस रेक्टेंगल का पेरीमीटर। व्हाट वी वांट टू फाइंड, पेरीमीटर ऑफ द रेक्टेंगल। बी सेटेड,
don't come out. We want to find perimeter of the rectangle. Akshara, can you tell me what is the formula for the perimeter of rectangle? बिल्कुल ठीक, शाबाश, बैठ जाओ. इसको मैंने थोड़ा सा दिमाग में रख लिया. अक्षरा ने जैसे बताया that the formula for the perimeter is 2 into length plus width. लिखेंगे हम सब कुछ. पहले एक बार इसका outline समझ लो question का. That means we need to find the perimeter. We need to find 2 into L plus V. अब इनमें से length और breadth में से length हमें पता है 40 है. But we don't know the. We'll find it on Monday. आगे का कहानी जानने के लिए स्टे ट्यून्ड ऑन मंडे.